आपने अपने भारत के इन महान हस्तियों को तो देखा ही होगा, पर क्या आपने कभी सोचा है कि इनकी रियल आवाज कैसी थी? आइए इस वीडियो में जानते हैं। नंबर 1, अटल बिहारी वाजपेयी जी। अध्यक्ष महोदय, जब मैं राजनीति में आया मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं एमपी बनूं। मैं पत्रकार था। नंबर 2, महात्मा गांधी। नंबर 3, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। Three system. One is primary education, secondary education, higher education. Okay. Now. नंबर 4, सुभाष चंद्र बोस। इसलिए आज हम लोग दुनिया को दिखलाने चाहते हैं कि अब हिंदुस्तान दिल से, हृदय से स्वराज्य चाहता है। नंबर 5, स्वामी विवेकानंद जी। My heart with joy unspeakable to rise in response to the warm and cordial welcome which you have given us. सुनने के बाद सच्चे भारतीय ही इस वीडियो को लाइक करके हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।